नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। यूपीएसआई की आप लोग टाइपिंग कर रहे होंगे और जैसा कि पता है कि अभी इसका कोई डेट नहीं आया है कि कब तक टाइपिंग होगी, डीबी पीएसटी कब तक होगी। लेकिन अनुमान के मुताबिक लगभग 20 से 25 जनवरी के बीच डीबी पीएसटी होने की संभावना है। और इसकी टाइपिंग जो है फरवरी के फर्स्ट वीक में भी होने की संभावना है, क्योंकि यूपीएसआई की अगर बात की जाए तो यूपीएसआई में अभी काफ़ी उसमें जो है लफड़ा मचा हुआ है, क्योंकि इसका पेपर लीक वगैरह की सूचना आ रही है। तो हमको लग रहा है यूपीएसआई का जो है कार्यक्रम थोड़ा लेट होगा। इसीलिए यूपीएसआई का तो मामला थोड़ा पेंडिंग है। जब तक उस पर कोई डिसीजन नहीं होता है तब तक उसका रिजल्ट आना मुश्किल है। लेकिन एसआई में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, इसमें कोई पेपर लीक नहीं हुआ है, कोई इसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। तो इसकी जो है डीबीपीएसटी 20 जनवरी के तक हो सकती है, और उसके बाद जो है फरवरी फर्स्ट वीक में जो है इसकी टाइपिंग टेस्ट भी हो सकती है। तो जो लोग टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं वो ज़ोर शोर से तैयारी करते रहें, क्योंकि ज़्यादा टाइम मिलने वाला नहीं है। क्योंकि यूपीएसआई की जो भर्ती है वो एसआई से पहले हो जाएगी। ठीक है, तो जिन लोगों की स्पीड अभी कम है वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइपिंग करते रहें, और लगभग 6-7 घंटे डेली प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। अगर इससे कम हो रहा है तो फिर समस्या हो सकती है। अगर आप लोग इसकी जो है टेस्ट देना चाहते हैं तो इंडिया टाइपिंग टेस्ट नाम की एक वेबसाइट है, उस पर आप जाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपके लिए एक जानकारी थी। अगला वीडियो आपको कुछ दिन के बाद मिलेगा। धन्यवाद।